हाय फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल इनफाइन क्लास में। आज मैं आपके लिए आया हूँ बायोलॉजी जीव विज्ञान से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो क्या होते हैं हमारे किसी न किसी एग्जाम में जरूर पूछे जाते हैं। चाहे आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, चाहे रेलवे हो, चाहे एसएससी हो, चाहे कोई भी टेट हो, चाहे सी टेट हो, चाहे यूपी टेट हो, चाहे रीट हो, चाहे एस टेट हो, कोई भी टेट हो, हमारे बायोलॉजी से रिलेटेड क्वेश्चन क्या होते हैं 3 या 4 क्वेश्चन हमारे जरूर आते हैं। ठीक, चलिए फ्रेंड्स अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। मनुष्य के मुख में लार ग्रंथियों की संख्या कितनी होती है? तो हमारे मुख में दो तरफ क्या होती है? लार ग्रंथि होती है जो करती है भोजन में पाचन रस का करती है, श्रावण करती है। और वो क्या होता है पाचन रस हमारे किसी भोजन में क्या होता है मिल जाता है जो हमारे भोजन को पाचन में सहायता करता है। तो हमें बताना हमारे मुख में यानी मुंह में लार ग्रंथियों की संख्या कितनी होती है? तो लार ग्रंथियों की जो संख्या होती है वो होती है 6। उसका आंसर कितना हो जाएगा? 6। अगर मुझे कितनी जोड़ी होती है तो जोड़ी में हो जाएगा इसका आंसर 3 जोड़ी। ठीक, सेकंड देखते हैं। ग्रास नली खुलती है तो हमारे मुख में जो लास्ट में होता है भोजन क्या होता है आगे बढ़ता है। तो ग्रास नली क्या होती है भोजन को आगे लेके जाती है ताकि भोजन को आगे पच सके। तो ग्रास नली जो होती है वो खुलती है हमारे कहां? अमाशय में। ठीक, थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। आहार नाल के पेशी संकुचन गति को क्या कहते हैं? तो उसको हम कहते हैं क्रमाकुंचन। क्रमाकुंचन ये भी क्वेश्चन होता है। इसका एक नाम और है पेरिस्क्लेसिस। पेरिस्क्लेसिस दोनों आंसर होते हैं, क्रमाकुंचन भी सकता है और पेरिस्क्लेसिस भी सकता है। ठीक फ्रेंड्स, फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं। मनुष्य के शरीर में सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी होती है? तो हमारे शरीर में सबसे बड़ी ग्रंथि होती है उसका नाम है यकृत। ठीक, अगर पूछना है यकृत का वजन कितना होता है तो यकृत का वजन होता है 1.5 किलोग्राम, 1.5 किलो के आसपास क्या होता है इसका वजन होता है। किसका? यकृत का। तो हमारे शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? यकृत। और पूछा जाए हमारे शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि कौन सी है तो हमारे शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि हो जाएगी पिट्यूटरी ग्रंथि या मास्टर ग्रंथि या पीयूष ग्रंथि। ठीक, फिर क्वेश्चन देखते हैं। पल्मोनरी शिरा कहां खुलती है? हमारे हृदय में किस भाग में खुलती है? तो पल्मोनरी का एक वर्ड होता है फुफ्फुस। अब इस क्वेश्चन को समझ लेते हैं। पहले हमारा एक वर्ड दे रखा है शिरा। तो शिराएं क्या करती हैं? शिराएं हमारे पूरे शरीर के विभिन्न अंगों से अशुद्ध रुधिर को क्या होती है हृदय में लेके आती है। लेकिन यहाँ पे क्या फुफ्फुस शिराएं, तो फुफ्फुस शिराएं क्या करती है? फुफ्फुस मतलब होगा फेफड़ों से क्या करती है रुधिर को लेके आती है और हृदय के किस भाग में जाती है? जो फुफ्फुस शिराएं होती है वो हमारे हृदय के बाएं अलिंद में खुलती है। और एक क्वेश्चन इसमें ऐसे भी पूछ सकता है कि पल्मोनरी या फुफ्फुस शिरा में किस प्रकार का रुधिर बहता है? तो पल्मोनरी या फुफ्फुस शिरा में शुद्ध रुधिर बहता है जिसमें क्या होती है ऑक्सीजन की मात्रा अधिक होती है। ठीक है फ्रेंड, बस इस क्वेश्चन देखते हैं। शुद्ध रुधिर को शरीर के विभिन्न भागों में ले जाती है। तो हमारे हृदय से शुद्ध रुधिर को शरीर के विभिन्न अंगों तक कौन लेके जाता है? वो लेके जाती है धमनी। ठीक, इसका आंसर हो जाएगा धमनी। और ऑप्शन में धमनी हो सकता है और एक ऑप्शन ये हो सकता है धमनी, महाधमनी या धमनी। धमनी करती है हमारे हृदय से रुधिर को शरीर के विभिन्न भागों में पहुंचाती है और शरीर के विभिन्न अंगों से वापस कौन लेके आता है हृदय तक? वो लेके आती है शिरा। ठीक, सभी क्वेश्चन देते हैं। आहार नाल की सी के आकार की संरचना कौन सी होती है? जो हमारा आहार नाल है पूरा मुख से लेके लास्ट तक छोटी आंत, बड़ी आंत, अमाशय सब होते हैं। तो हमें यह था आहार नाल के सी के आकार की संरचना कौन सी होती है? तो इसका आंसर है गृहिणी। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। आहार नाल के जे के आकार की संरचना कौन सी होती है? तो हमारा जो अमाशय होता है वो उसकी जो आकृति होती है वो कहते हैं अक्षर जे के समान होती है। नेक्स्ट देखते हैं। मानव हृदय में वृक्षों की संख्या कितनी होती है? तो जो हमारा हृदय होता है उसमें वृक्षों की जो संख्या होती है वो होती है 4। अब 4 में 2 अलिंद होते हैं और 2 क्या होते हैं? निलय। अलिंद और 2 निलय। नेक्स्ट देखते हैं। नर जनन अंगों से संबंधित ग्रंथि कौन सी है? जो ग्रंथि केवल क्या होती है नर में पाई जाती है वो उसके ग्रंथि का नाम है प्रोस्टेट ग्रंथि।
प्रोस्टेट ग्रंथि। इसका नाम एक और है, वो भी आप याद कर लें, नोट कर लें, काउपर ग्रंथि। काउपर ग्रंथि, तो याद रखिए नर जनन अंगों से संबंधित ग्रंथि कौन सी है, उसका आंसर रहेगा प्रोस्टेट ग्रंथि, या ऑप्शन नंबर में ये दे रखा काउपर ग्रंथि। ठीक, कौन सी शिरा में शुद्ध रुधिर होता है? तो हमारे जो फेफड़े होते हैं वो करते हैं खून को रुधिर करके साफ करते हैं। अब फेफड़ों से वापस जो साफ खून होता है वो कहाँ पहुंच जाता है? हृदय में। उसे लेके कौन जाता है? तो शरीर के विभिन्न अंगों से क्या करते हैं, जो खून को वापस हृदय में जाती है वो होती है शिराएं। तो इसका आंसर तो होगा शिराएं। लेकिन शिराओं में स्पेशली कौन सी शिराएं लेके आती है? तो उसका आंसर होगा पल्मोनरी। पल्मोनरी शिराएं ये क्या करती है, हमारे फेफड़ों से क्या करती है, शुद्ध रुधिर को वापस कहाँ पहुंचाती है? हृदय में। ठीक, पल्मोनरी शिराएं के इसका एक नाम और है फुफ्फुस, याद रखिए। फुफ्फुस होना है फेफड़ों से, फुफ्फुस शिराएं या पल्मोनरी शिराएं। ठीक, आपका क्वेश्चन देखते हैं, हृदय का कौन सा कक्ष सबसे बड़ा होता है? तो जो हमारे हृदय का बायां निलय होता है, हमारे 4 कक्ष होते हैं, उनमें चारों में सबसे बड़ा होता है वो होता है बायां निलय। और हमारे हृदय के बाएं भाग में होता है शुद्ध रुधिर इकट्ठा होता है और दाएं भाग में अशुद्ध रुधिर इकट्ठा होता है। राइट साइड जठर ग्रंथियां कहाँ पाई जाती हैं? जठर ग्रंथि जो होती है हमारे शरीर में, हमारे शरीर किस अंग में पाई जाती है? तो जठर ग्रंथि जो होती है हमारे शरीर में अमाशय में पाई जाती है, अमाशय में। और बोले अमाशय में कहाँ पाई जाती है? तो अमाशय की भित्ति में म्यूकोसा, वर्ड है म्यूकोसा। ठीक, तो जठर ग्रंथि कहाँ पाई जाती है? अमाशय में। और अमाशय में भी कहाँ पे? तो अमाशय की भित्ति में म्यूकोसा में। ठीक, चौथा क्वेश्चन देखते हैं, अन्नप्रो या बिलाई का क्या कार्य होता है? तो जो बिलाई होती है वो भी हमारे शरीर में किस अंग में होते हैं? वो हमारे कहाँ होते हैं? अमाशय में होते हैं। तो ये हमारी होती है उंगली की समान में संरचना होती है, जो क्या करती है, पचे हुए भोजन का अवशोषण करती है। पचे हुए भोजन का अवशोषण करती है कौन? बिलाई, याद रखें आप। और ये पूछ सकते हैं हमारे अमाशय में उंगली समान संरचना होती है उससे क्या कहते हैं? उससे कहते हैं बिलाई। ठीक, अपना पढ़ते हैं, पल्मोनरी फुफ्फुस आयोटा हृदय के किस कक्ष से निकलती है? तो आयोटा हमारी क्या होती है? ये होती है धमनियां। ठीक, तो फुफ्फुस धमनी हमारे हृदय के किस कक्ष से निकलती है? जो फुफ्फुस धमनी होती है वो हमारे हृदय के दाहिने निलय से निकलती है। दाहिने निलय से निकलती है। और फुफ्फुस धमनी करती क्या है? ये हमारे हृदय के दाहिने निलय से अशुद्ध रुधिर को क्या करती है? कहाँ लेके जाती है? फेफड़ों में लेके आती है। हाँ, फेफड़ों में। और फेफड़ों में क्या होता है? हमारा रुधिर साफ होता है। ठीक, तो एक क्वेश्चन में ऐसे भी पूछ सकता है कि किन धमनियों में अशुद्ध रुधिर प्रवाहित होता है? उसका आंसर हो जाएगा पल्मोनरी धमनियां। ठीक, ये फुफ्फुस धमनियां ये करती हमारे हृदय से अशुद्ध रुधिर को या गंदे खून को कहाँ लेके आती है? फेफड़ों में। ठीक, फ्रेंड्स अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल इनफाइनाइट क्लासेस को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर हिट करें ताकि मैं नेक्स्ट वीडियो जब भी अपलोड करूं तो उसका लिंक आपके पास ऑटोमेटिक आ जाए।